वेलकम टू जी मई। आज का न्यू ब्लॉग खेत पे है। ये सरसों हमारी, वो हमारा चेतक और नीला पे खड़ा है। झंडा कैसा लग रहा है बजरंगी? शुक्र कर हमारे पास में एक सात देर सरसों उसकी चितावी ठंडी हो चुकी होनी सी। सब कुछ तो हो गया तेन की नहीं हो लगदा आखिरी ता खैर कुड़े नी मेरा जी नहीं हो लगदा ये हमारा चेतक